देखो देखो दोस्तों, ये दोनों गाड़ी में आते हैं। फिर तभी ये लड़की देखी है कि यहाँ पर तो कोल्ड ड्रिंक रखा हुआ और ये लड़की जैसी उसे उठाने जाती है तो लड़का से मना कर देता है और ये लड़का एक स्केल उठाकर इन तीनों ग्लास को नाप लेता है और बात करने लगता है। फिर तभी ये लड़की सोचने लगती है और फिर पाइप के पैकेट को पी है और ढेर सारी स्ट्रोक को आपस में जोड़कर उसे कोल्ड ड्रिंक को पीने लगते हैं। फिर तभी यह लड़की थोड़ी देर बाद देखती है कोल्ड ड्रिंक खाली हो जाता है। फिर तभी यह लड़की फटाफट से 2 पाइप को काटती है और फिजिक्स की मदद से इन तीनों गिलास में एक बराबर कोल्ड ड्रिंक को भर देती है। लेकिन फिर तभी जैसी लड़का कोल्ड ड्रिंक को देखा, जो उसने किया उसे देखने से पहले दोस्त बेटा, अगर तू चाहता है महादेव की कृपा तेरे ऊपर बनी रहे तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखना। तो यह लड़का जैसी स्केल से नापता है तो उसको तो बराबर मिलता है।